Hello, welcome to Arvind Singh Academy and myself Arvind Singh, and here I am discussing integration nowadays, and this is a video lecture number 16. I hope you have already watched part 1 to part 15 before watching part 16. We are discussing integration by parts, and last class we had started this, and in this we have given this formula that integration by parts is u plus uv. First function integration of second minus integral of derivative of first and integration of second. So this is what the rule is. Now we had discussed some simple question in the previous lecture. Today I am going to discuss some more question in which there are repeated integration by parts required. Not only one times, but maybe more than one times you need to use integration by part. For example, the question is, the first question for today is, x square cos x dx. Here this is algebraic function, so we can take it as first and this is as second, isn't it? Because it is a first function algebraic, this is trigonometric, algebraic come first, remember I let C. So here A for algebraic and T for trigonometric, this comes first, first come first serve. So we can take it first function and integration of second. Now, integrating by parts, we have by parts, we will get first function I is equal to, what will come? I is equal to first function x square into integration of second, that is integration of cos x. What is integration of cos x? Sin x minus integral of derivative of first. What is derivative of x square? That is 2x. Into integral of second. So what I have written here? Sin x. So we need to write sin x here and dx. Again, this is x square sin x minus 2 can be taken out, x sin x dx. Here again, this is a first function and second function, product of two function. Again, applying integration by parts. Again, applying integration by parts again. Integration by parts again, what will happen if you apply the integration by parts again? You will be able to write here I is equal to x square sin x minus twice of the bracket to be taken, because it is a product of two function. First function as it is, x as it is, sin ka integration minus cos x, integration of second minus derivative of first, x ka derivative 1. और जो इंटीग्रेशन यहां लिखते हैं वही यहां लिखना होता है, माइनस कॉस एक्स डीएक्स, ये ब्रैकेट बंद. सो इट विल कम एक्स स्क्वायर साइन एक्स माइनस माइनस प्लस 2x cos x, दिस इज माइनस माइनस प्लस एंड प्लस माइनस माइनस, सो फाइनली इट विल बी माइनस एंड इंटीग्रेशन ऑफ cos x इज साइन एक्स प्लस सी. सो इस तरीके से ये आंसर आ गया कि एक्स स्क्वायर, यहाँ पे कुछ लोगों को शायद लगता हो एक स्टेप नहीं समझ में आ रहा हो तो हम दोबारा लिख देते हैं, ये माइनस माइनस प्लस हो गया और ये 2 से मल्टीप्लाई होकर के ये हो गया माइनस माइनस प्लस और प्लस माइनस माइनस, सो माइनस 2 इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स डीएक्स, ये आ गया. और आप इसको फाइनली आंसर ये लिख सकते हो कि एक्स स्क्वायर साइन एक्स प्लस 2x cos x और माइनस 2 cos x का इंटीग्रेशन sin x plus c. इस सवाल को जो हमने इतना में लिखा है, ये दो बार इंटीग्रेशन बाय पार्ट करना पड़ा क्योंकि इसमें x का पावर 2 है. यहाँ x का पावर अगर 5 हो, 4 हो, 3 हो, तो आपको ऑफ कोर्स उसी तरह से 4, 5 और 3 टाइम्स कोरेस्पोंडिंगली आपको इंटीग्रेशन बाय पार्ट करना पड़ेगा. लेकिन आप इस क्लास में है तो आपको एक शॉर्टकट बनता है आपका, और ऐसा शॉर्टकट जिससे ये इतनी बार करने ना पड़े और डायरेक्ट आंसर लिखा जा सके. कहाँ पे? कंपटीशन, नॉट इन स्कूल. तो आपको मान लीजिए कि यहाँ पे एक्स क्यू होता तो हम क्या करते हैं, या इसी क्वेश्चन को करते हैं, व्हाट इज शॉर्टकट, शॉर्टकट क्या है इस क्वेश्चन का? तो शॉर्टकट इस क्वेश्चन का ये है कि आप एक्स स्क्वायर जो लिखा हुआ है, सबसे पहले इस क्वेश्चन का शॉर्टकट ये है, शॉर्टकट
shortcut method, right? कि फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज लिख दें, एक्स स्क्वायर, आंसर आएगा हमेशा सीधा एक लाइन में आंसर आ जाएगा, कितना भी बड़ा क्वेश्चन, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड, तो साइन एक्स है ना, माइनस प्लस माइनस प्लस, ऐसे आंसर आएगा, तो आई इज इक्वल टू, ये आंसर आएगा। फर्स्ट फंक्शन एज इट इज लिख दिया, ध्यान से देखिए, इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन एक्स, माइनस पहले वाले को डिफरेंशिएट करते जाओ और दूसरे वाले को इंटीग्रेट करते जाओगे, साइन एक्स का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स, फिर अगला साइन क्या देंगे, प्लस का, 2x का डेरिवेटिव क्या होगा 2, और माइनस कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, कॉस का होता है माइनस साइन, होता है ना, तो कॉस का साइन होता है, तो ये चूंकि माइनस कॉस एक्स है इसलिए माइनस साइन एक्स हो जाएगा, प्लस सी, यही आंसर हो गया। इसको आप थोड़ा सजा के सुंदर तरीके से लिखें तो आप लिख सकते हैं, आंसर आएगा एक्स स्क्वायर साइन एक्स माइनस माइनस प्लस 2x cos x, और ये प्लस माइनस माइनस 2 sin x प्लस c, यही आंसर आया था आपका, ध्यान से देखिए यही आंसर है, दोनों आंसर सेम है। तो आप कितने भी बड़े क्वेश्चन का आंसर सिर्फ और सिर्फ एक लाइन में लिख सकते हैं, जैसे एक दो क्वेश्चन करके दिखाता हूं, आपको समझ में आएगा और विश्वास भी बढ़ेगा कि हाँ ऐसा वाकई कर सकते हैं। आप चाहें तो घर पे इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं और लिख सकते हैं। ये सेकेंड क्वेश्चन हम लेते हैं, आई इज इक्वल टू, मान लीजिए एक्स क्यूब और कॉस एक्स, वही चीज ले लेता हूँ, यहाँ तीन बार करना पड़ेगा इंटीग्रेशन बाई पार्ट, लेकिन आप इसे कर सकते हैं सिर्फ एक लाइन में आंसर लिख सकते हैं, और वो आंसर लिखने का क्या तरीका होगा, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, फिर इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड, तो कॉस एक्स का साइन एक्स, माइनस पहले वाले को डिफरेंशिएट करते जाओ और दूसरे वाले को इंटीग्रेट करते जाओ, साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स, प्लस फिर पहले वाले का डेरिवेटिव क्या होगा 6x, दूसरे वाले का इंटीग्रेशन, कॉस का इंटीग्रेशन क्या होता है साइन, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा साइन एक्स है ना, फिर माइनस, ध्यान रहे क्या ध्यान रखना है, पहले प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस, ये अल्टरनेट बढ़ता रहेगा, ठीक है ना, तो यहाँ पे टर्म क्या आ जाएगा 6x का डेरिवेटिव 6, और साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स, तो ये क्या हो जाएगा प्लस कॉस एक्स हो जाएगा ना, और प्लस सी, आगे क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि 6 का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा 0, और 0 इनटू एनीथिंग इज 0, आपका मन नहीं है तो आप आगे कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आंसर तो आ ही गया, आंसर आ गया। अब इस माइनस प्लस साइन को आप एक ही बार में एक्युमुलेट कर सकते हैं, अभी चूंकि मैं समझा रहा हूं इसलिए हम दो बार में लिख रहे हैं, एक्स क्यू साइन एक्स, ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस 3x स्क्वायर कॉस एक्स, और यहाँ पे हो गया माइनस 6x साइन एक्स, और यहाँ पे माइनस 6 कॉस एक्स, ठीक है, प्लस सी, ये आंसर आएगा हर हालत में। तो आप चाहें तो इसको घर पे बैठ के आराम से और दो बार करके देख सकते हैं, तीन बार करना पड़ेगा, तीन बार करके देख सकते हैं। इसका मतलब ये है कि मल्टीपल टाइम्स आपको इंटीग्रेशन बाई पार्ट करना पड़ सकता है, और क्वेश्चन को करने के लिए आपको इस तरीके से एक से ज्यादा बार भी इंटीग्रेशन बाई पार्ट करना पड़ सकता है। लेकिन कई ऐसे फंक्शन होंगे, ये तो है कि चलो एक बार में नहीं, दो बार में नहीं, तीन बार में खत्म हो जा रहा है, लेकिन कई ऐसे फंक्शन होंगे जिसको आप चाहे जितनी बार करो, पूरी जिंदगी लगा दो, लेकिन वो कभी खत्म नहीं होगा। ऐसे क्वेश्चन को करने का क्या तरीका है, आप जितनी बार मर्जी उतनी बार इंटीग्रेशन बाई पार्ट लगाते जाओ, लगाते जाओ, लगाते जाओ, कभी खत्म ही नहीं होगा। ऐसे क्वेश्चन को करने का क्या तरीका हो सकता है, ऐसे क्वेश्चन भी होंगे, और चलिए उस तरह की एक दो क्वेश्चन करके देखते हैं तो आपको समझ में आएगा। ये लीजिए, जिसमें ये इंटीग्रेशन बाई पार्ट, ये अलग ही है क्वेश्चन, इसमें इंटीग्रेशन बाई पार्ट कितनी बार भी आप लगाओगे ये कभी खत्म नहीं होगा। जैसे क्वेश्चन ये है, मान लीजिए कि हम कहें कि चलिए sec क्यूब x का इंटीग्रेशन बाई पार्ट करना, ये करना, इस क्वेश्चन को इंटीग्रेट करना, तो आप इसी क्वेश्चन को करेंगे तो क्या होगा, चलिए हम इसको लिख सकते हैं sec x इंटू sec स्क्वायर x dx। अब ये दोनों फंक्शन तो सेम है, दोनों ट्रिग्नोमेट्रिक है, तो किसको फर्स्ट और किसको सेकेंड माना जाए, यहाँ पे सवाल है कि दोनों तो ट्रिग्नोमेट्रिक है, यहाँ i लेट c का तो कोई यूज होगा नहीं, किसको फर्स्ट और किसको सेकंड माना जाए, तो जिसका इंटीग्रेशन आसान हो
उसको सेकंड मानते हैं। सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन आसान है, इसको सेकंड मानेंगे और इसको मानेंगे फर्स्ट, है ना। तो अब क्या होगा, इंटीग्रेट बाय पार्ट्स, इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स, इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स, बाय पार्ट्स वी विल गेट, क्या मिलेगा इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स करने से, आई इज इक्वल टू फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, यानी सेक एक्स एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड। तो सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, टेन एक्स, बताइए आपको, है ना, टेन एक्स होगा, माइनस इंटीग्रेशन ऑफ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, सेक एक्स का डेरिवेटिव सेक एक्स टेन एक्स, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड, तो सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन टेन एक्स डीएक्स। अब ये हो गया सेक एक्स टेन एक्स, है ना, माइनस ये सेक एक्स और ये टेन इंटू टेन टेन स्क्वायर एक्स हो गया, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर एक्स माइनस वन भी लिख सकते हैं। अब ये हो गया सेक एक्स टेन एक्स, है ना, माइनस इंटीग्रेशन ऑफ सेक क्यूब एक्स डीएक्स, और माइनस से ये मल्टीप्लाई हो गया, क्या हो गया, प्लस इंटीग्रेशन ऑफ सेक एक्स डीएक्स, है ना। अब देखिए कि ये फिर से सेक क्यूब एक्स आ गया, वही वाला टर्म जो यहां पर था वही चीज यहाँ फिर से आ गया, तो इसको अब फिर से वैसे ही करेंगे तो करते ही रहेंगे, कभी खत्म तो होने वाला है नहीं, ये बार बार आता रहेगा, तो इसको हम दोबारा रीअज्यूम कर लेंगे, इसको हमने आई माना है तो यहाँ पर भी आई इसको एज्यूम कर लिया जाएगा, अब कहानी में थोड़ा ट्विस्ट आ जाएगा, देखिए ऐसे होगा ये, अब ये क्वेश्चन कुछ इस तरह का हो जाएगा, आई इज इक्वल टू, हम दोबारा इसे रिसब्स्टिट्यूट कर लेंगे, आई इज इक्वल टू सेक एक्स टेन एक्स माइनस आई प्लस, सेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, लॉग सेक एक्स प्लस टेन एक्स होगा, प्लस अभी सी लिखाना जरूरी नहीं है, सी इंटीग्रेशन हट गया है लेकिन आप चाहे तो सी लिख दीजिए, हाँ सी लिखना पड़ेगा क्योंकि इंटीग्रेशन का साइन हट गया, ये आई इधर आगे क्या हो जाएगा, टू आई इज इक्वल टू सेक एक्स प्लस टेन एक्स प्लस लॉग सेक एक्स प्लस टेन एक्स, है ना, प्लस सी। अब इसलिए आई अगर लिखना है प्योरली आपको, चूंकि आई की वैल्यू निकालनी है तो ये इधर आके क्या हो जाएगा, हाफ, देयर फोर आई इज इक्वल टू हाफ ऑफ ऑल दीज थिंग्स, यानी सेक एक्स प्लस सेक एक्स टेन एक्स, है ना, प्लस लॉग सेक एक्स प्लस टेन एक्स, सेक एक्स प्लस टेन एक्स, ठीक है, प्लस सी, सी बाई टू आएगा, लेकिन सी बाई टू और सी में कोई फर्क नहीं है, आप ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा, कुछ ऐसे फंक्शन होते हैं जो दोबारा बार बार रिपीट होते हैं, नहीं समझ में आया अभी, अच्छा चलो एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, ऐसी क्या बात है, एक क्वेश्चन लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और फेमस टाइप का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कुछ इस तरह का, ध्यान से देखिए, ये बार बार कंपटीशन में आता है, e टू दी पावर एक्स कॉस ए एक्स कॉस एक्स, ये ले लिया। अब ये फंक्शन में एक्सपोनेंशियल सबसे आखिरी में आता है, तो ये सेकेंड इसको फर्स्ट मानना चाहिए, करना चाहिए रूल के हिसाब से, चलिए ऐसा कर लेते हैं, और रूल तोड़ने में भी कभी कभी मजा आता है, तो हम इसको तोड़ भी सकते हैं यहाँ रूल में, कोई फर्क नहीं है, चलिए पहले सीधे रूल से दिखाते हैं फिर तोड़ के भी दिखाते हैं। अब इंटीग्रेशन बाय पार्ट अगर करें, इंटीग्रेट बाय पार्ट्स, तो क्या होगा, देखिए बाय पार्ट्स व्हाट विल कम, तो क्या होगा, अब इसको अगर मैं ऐसा लिखूं कि फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, यानी कॉस एक्स एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड दैट इज इन टू द पावर एक्स, माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड डीएक्स, ये हो गया कॉस एक्स ई टू द पावर एक्स माइनस माइनस प्लस साइन एक्स ई टू द पावर एक्स डीएक्स। यहां फिर से अब इंटीग्रेशन बाई पार्ट लगाने की जरूरत पड़ रही है, क्योंकि यहां फिर दो फंक्शन हो गए, ये फर्स्ट और ये सेकेंड, फिर से इंटीग्रेटिंग बाई पार्ट लगाएंगे, इंटीग्रेशन बाय पार्ट, तो क्या हो जाएगा, अप्लाइंग बाय पार्ट्स अगेन, व्हाट विल कम, आई इज इक्वल टू, ये हो गया कॉस एक्स ई टू द पावर एक्स प्लस, फिर फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड दैट इज ई टू द पावर एक्स माइनस डेरी इंटीग्रेशन ऑफ
डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, साइन का डेरिवेटिव कॉस एक्स, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड दैट इज ई टू द पावर एक्स डीएक्स, ये ऐसा आ गया। अगर ऐसा आप देख पा रहे हैं तो ये ई टू द पावर एक्स कॉस एक्स फिर से आ गया, इसलिए इसको आप एज्यूम कर लेंगे यहाँ पे कॉस एक्स प्लस साइन एक्स दोनों में ई टू द पावर एक्स है, तो ई टू द पावर एक्स कॉमन ले लिया और इसको मान लिया आई। क्या हो जाएगा, ये आई प्लस आई दोनों मिलकर के टू आई हो जाएगा, इधर ये हो जाएगा टू आई इक्वल टू कॉस एक्स प्लस साइन एक्स इंटू ई टू द पावर एक्स प्लस सी, सी लिखना मत भूले, इसलिए आई इज इक्वल टू हो जाएगा वन बाई टू कॉस एक्स प्लस साइन एक्स इंटू ई टू दी पावर एक्स प्लस सी आंसर होगा। मैंने कहा था कि रूल तोड़ भी सकते हैं, तो चलिए रूल तोड़ के यही पैरेलल में दिखाता हूं कि कैसे क्या रूल तोड़ के भी ये क्वेश्चन बन सकता है, अगर हाँ तो बना के देखते हैं, है ना। ये देखिए इसी क्वेश्चन को मैं रूल तोड़ के दिखाता हूं, अल्टरनेटिव मेथड कह सकते हैं अल्टरनेट, अल्टरनेट आई इज इक्वल टू क्या लिखे ई टू दी पावर एक्स, क्वेश्चन तो वही है, दोबारा थोड़ा लिखेंगे कॉस एक्स डी एक्स। अब इसको हमने मान लेते हैं फर्स्ट और इसको मान लेते हैं सेकंड। अब चलिए करते हैं अप्लाई इंटीग्रेशन बाय पार्ट, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन एक्स, माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट ई टू द पावर एक्स का ई टू द पावर एक्स, इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड कॉस एक्स का साइन एक्स डीएक्स, फिर से इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगाएंगे, तो यहाँ पे फिर से आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगाएंगे, फिर इसको फर्स्ट इसको सेकंड मान लिया, तो यहाँ पे हो गया e to the power x sin x minus first function as it is bracket देता हूँ e to the power x integration of second sin x का integration minus cos x minus derivative of first e to the power x or integration of second that is minus cos x dx। तो क्या हो गया finally देखिए e to the power x sin x ये minus minus plus cos x e to the power x cos x, ये minus minus plus और plus minus minus minus, और अंदर में क्या रह जाएगा e to the power x cos x, यानी सेम चीज आ गया, तो फिर हम इसे क्या लिख सकते हैं i, यहाँ पे i पहले से था, i plus i फिर क्या हो जाएगा भाई 2i is equal to इधर e to the power x common ले लेते हैं, तो क्या मिल जाएगा sin x plus cos x, है ना, और यहाँ पे c तो है ही है, c तो है ही है, इसलिए i इज इक्वल टू क्या हो जाएगा यही हाफ ई कॉस एक्स प्लस साइन एक्स इंटू ई टू दी पावर एक्स प्लस सी। तो देखिए रूल तोड़ के भी ये क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, आप आसानी से इसे भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है पैरेलल हमने कर दिया इसलिए ताकि आपको समझ में आए, ये आंसर और इस आंसर में कोई फर्क नहीं है, आप रूल तोड़ भी सकते हैं, दोनों के दोनों क्या है सेम। तो और एक डिफरेंट क्वेश्चन करते हैं जो बहुत रिजल्ट ये याद रखें तो और अच्छा है, अगर आप इसे याद रखें इस रिजल्ट को तो बहुत बेहतरीन रहेगा, आपको इसे याद रखना चाहिए क्योंकि कंपटीशन में इस पे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसको ना याद करके अगर इस रिजल्ट को याद रखें तो बहुत अच्छा रहेगा। ये रिजल्ट क्या है, स्टैंडर्ड रिजल्ट है, इसलिए इसे याद रखने की सलाह दे रहा हूं। ये क्वेश्चन क्या हो सकता है, हम ऐसा क्वेश्चन ले लें कि e to the power ax cos bx dx, a b कुछ बदल सकता है और a b के इनफाइनाइट वैल्यू बदल बदल के इनफाइनाइट क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, सबका आंसर एक ही टाइप से होगा, एक ही होगा, इसलिए हम उसको a और b की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, एक रिजल्ट अगर स्टैंडर्ड याद रखें तो हम वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देंगे, आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, अप्लाइंग इंटीग्रेशन बाय पार्ट, अप्लाइंग बाय पार्ट्स, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स को शॉर्ट में बाय पार्ट्स भी कहते हैं सिंपली, जैसे आजकल ब्रदर को लोग ब्रो कहने लगा है, वैसे इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स को सिंपली बाय पार्ट्स भी कह सकते हैं। सो व्हाट विल हैपन, अब आप बताइए रूल तोड़ू कि रूल पालन करू, चलिए रूल तोड़ ही देते हैं, अब एक बार जब तोड़ दिया तो तोड़ देने मजा है, आप दोनों तरह से कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज
e टू द पावर ए एक्स, कॉस बी एक्स का क्या होगा, साइन बी एक्स, कॉस का इंटीग्रेशन साइन बी एक्स डिवाइडेड बाई बी माइनस इंटीग्रेशन ऑफ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट e टू द पावर एक्स का e टू द पावर एक्स इंटू ए, और ये हो जाएगा साइन बी एक्स बाई बी डी एक्स, ठीक है। तो ऐसा तो हो गया, अब यहां पे क्या लिख सकते हैं, ये हो गया e टू द पावर एक्स साइन बी एक्स बाई बी माइनस, यहाँ ए बाई बी बाहर आ गया, कॉन्स्टेंट है, इंटीग्रेशन ऑफ e टू द पावर एक्स साइन बी एक्स फिर से आ गया डीएक्स, जैसा कि हमने पहले किया था, इसको फिर से फर्स्ट इसको सेकेंड इंटीग्रेशन बाई पार्ट फिर लगाओगे तो आ जाएगा, अगला टर्म आएगा e टू द पावर एक्स साइन बी एक्स बाई बी माइनस ए बाई बी, अब फिर से इंटीग्रेशन बाई पार्ट लगा रहे हैं तो यहाँ एक ब्रैकेट लगा दीजिए, फर्स्ट फंक्शन एज इट इज इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड, साइन बी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा माइनस कॉस बी एक्स बाई बी माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट e to the power x का डेरिवेटिव e to the power x a से मल्टीप्लाई माइनस cos bx by b इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड, जो यहां लिखते हैं वही तो यहां लिखते हैं, और ये ब्रैकेट हो गई बंद, ठीक है। dx लिखना बाकी रह गया, dx लिखूंगा तो ब्रैकेट हो जाएगा बंद, ठीक है, dx ये पूरा ब्रैकेट बंद हो गया। अब आप देखिए कि इस क्वेश्चन को सॉल्व अगर करें तो क्या मिलेगा, यहां से ध्यान से देखिए, e टू द पावर एक्स साइन बी एक्स बाई बी माइनस ए बाई बी, ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा प्लस ए बाई बी स्क्वायर e टू द पावर एक्स कॉस बी एक्स माइनस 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 प्लस एंड प्लस माइनस माइनस, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा एक ए बाई बी, ध्यान से देखिए एक ए बाई बी यहां से मिलेगा, एक ए बाई बी ब्रैकेट के बाहर भी है, दोनों मिलकर के क्या हो जाएंगे ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर, ध्यान देने वाली बात है, इसलिए इसको हमने थोड़ा अलग कलर से लिख रहा हूं कि ये ध्यान देने वाली, जनरली स्टूडेंट्स ये मिस कर जाते हैं, ए बाई बी एक यहाँ से आएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और बाहर के माइनस की मल्टीप्लाई होने की वजह से साइन क्या रहेगा माइनस, अब इसमें से ए बाई बी बाहर हो गया तो अंदर में क्या बच जाएगा, यहाँ पे वही फंक्शन बच जाएगा फिर से क्या e to the power x cos bx dx, ठीक है, देखिए वही फंक्शन आ गया, सेम रिपीट हो रहा है क्या, तो रिपीट हो रहा है, यस रिपीट हो रहा है, तो हम इसी को फिर से देख रहे हैं कि यही फंक्शन फिर से रिपीट हो रहा है e to the power x cos bx फिर से आ गया, तो दोबारा अगर वही फंक्शन आ गया तो उसे हम i एज्यूम कर लेंगे, और i एज्यूम दोबारा हम कर सकते हैं, इसलिए i इज इक्वल टू आ जाएगा e टू दी पावर एक्स, इन दोनों में कॉमन ले लो क्या, यस yes, ले लेता हूं, आप नाराज तो नहीं होंगे, नहीं क्यों नाराज होंगे भाई, देखिए cos bx और यहां पे मिल गया a अपॉन b स्क्वायर, ठीक है, यहां से मिल गया a स्क्वायर बाई b स्क्वायर और इसको मान लिया i, सो व्हाट विल हैपन, अब थोड़ा देखें इसको, थोड़ा क्यों पूरा देखो, है कि नहीं, तो i प्लस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर, इधर आके प्लस हो गया i और इधर हो गया e टू दी पावर x और ये हो गया b साइन बी एक्स प्लस a कॉस ए एक्स डी एक्स डिवाइडेड बाई बी स्क्वायर, है ना, इधर अगर i कॉमन ले लू तो ये मिल जाएगा 1 प्लस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर, है ना, और यहां पे मिल गया e टू दी पावर x, ये अब इसको थोड़ा ऐसे लिखूं, मुझे ऐसे ही याद रहता है, आप भी ऐसे ही याद कर लो, a cos bx plus b sin bx divided by b square, ठीक है, तो क्या होगा, अब यहाँ पे LCM लेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा a square plus b square upon b square, इधर में e to the power x a cos bx plus b sin bx divided by b square, इधर के बी स्क्वायर और इधर के बी स्क्वायर क्या हो जाएंगे कैंसिल, है ना, ये कैंसिल हो जाएंगे और ये जो इधर है वो आके इधर डिवाइड हो जाएगा, एंड देयरफॉर आई इज इक्वल टू ई टू द पावर एक्स ए कॉस बी एक्स प्लस बी साइन बी एक्स डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, है ना,
और प्लस सी तो लिखना जरूरी है। सी तो जहां इंटीग्रेशन का साइन खत्म हुआ वहां से सी लिखना जरूरी है, यहीं से आप सी लिखना शुरू कर दीजिए, सी लिखना शुरू कर दीजिए। और सी बाई टू, सी बाई समथिंग जो होगा कॉन्स्टेंट वो भी सी ही होता है, इसलिए आप ये रिजल्ट अगर याद रखें तो बहुत बहुत मजा आ जाएगा। ए और बी की कई सारी वैल्यू रख सकते हैं, है कि नहीं? और कई सारी वैल्यू रखने के बाद इसके कितने भी क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। आपको अगर ये रिजल्ट याद होगा तो आप आसानी से ए और बी की वैल्यू इसमें सब्स्टिट्यूट कर देंगे, और जो ये पूरे दो स्लाइड में क्वेश्चन बने हैं उसका आंसर आप 2 सेकेंड में निकाल सकते हैं, है कि नहीं? कैसे निकाल सकते हैं? एक एप्लीकेशन करके देखते हैं ना। क्यों? क्वेश्चन ये ले लेते हैं, देखिए। I इज इक्वल टू e टू दी पावर 3x माइनस 3x cos 4x, ऐसा इंटीग्रेशन dx। अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखना हो तो क्या लिख सकते हैं? कोई भी बुद्धिमान आदमी इसको लिख सकता है ऐसे आंसर, e टू दी पावर माइनस 3x, a के जगह पे यही माइनस 3x है, a के जगह पे 3 है और b के जगह पे 4 है, तो यहाँ क्या लिख देंगे? ये माइनस 3 cos 4x प्लस b के जगह पे क्या है? 4, तो ये लिख देंगे 4 sin 4x होल डिवाइडेड बाय a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर। माइनस 3 का स्क्वायर क्या हो जाएगा? 9, 4 का स्क्वायर 16, यानी क्या हो जाएगा? 25 प्लस c। देखा, हो गया ना आंसर? तो बड़े ही आसानी से आप आंसर लिख सकते हैं फटाफट, बिना किसी संकोच के, बिना किसी झमेले के आप आंसर लिख सकते हैं ए और बी की वैल्यू रख करके, और इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर दिया जा सकता है। लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको एक और पैटर्न बताया जाए। इसका एक जुड़वा भाई भी है जिसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, और वो ये है कि अगर ऐसा हो जाए कि ई टू दी पावर एक्स यहाँ साइन बी एक्स हो, कॉस बी एक्स के बजाय साइन बी एक्स हो, तो फॉर्मूले में क्या फर्क आएगा, ये जानना भी जरूरी है ना? चलिए एक बार और करते हैं, इस बार रूल नहीं तोड़ूंगा, ठीक है? पहली बार रूल तोड़ दिया था, रूल तोड़ना अच्छी बात नहीं होती, इसलिए इसको सेकंड और इसको फर्स्ट मान के बनाते हैं। वैसे आप वैसा भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम तो आपको समझाने के लिए और विश्वास दिलाने के दोनों तरीके से बना रहे हैं कि क्वेश्चन चाहे कैसे भी बनाया जाए आंसर सेम ही रहेगा। यहाँ पे कर सकते हैं, पर्टिकुलरली इस फंक्शन में ले सकते हैं, रूल तोड़ सकते हैं। अब ये नहीं है कि एक जगह हमने रूल तोड़ने के लिए बता दिया तो आप सब जगह रूल तोड़ने लग जाओ और आप अपनी मर्जी चलाओ, ऐसा नहीं चलेगा, ये इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में हो सकता है। अप्लाइंग इंटीग्रेशन बाय पार्ट, इंटीग्रेशन बाय पार्ट, व्हाट विल हैपन? साइन बी एक्स, फर्स्ट फंक्शन क्या होगा? साइन बी एक्स फर्स्ट फंक्शन, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड यानी टू द पावर एक्स, और x के कोफिशियंट से इंटीग्रेशन में डिवाइड होता है, ये बात हम कितनी बार बता चुके, उम्मीद है आपको अब ज्यादा बताने की जरूरत नहीं होगी। साइन बी एक्स, अब फर्स्ट का डेरिवेटिव क्या होगा साइन बी एक्स का, कौन बताएगा? बी कॉस बी एक्स हो जाएगा, और इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड दैट इज ई टू द पावर एक्स बाई ए डी एक्स आ गया, है ना? सो इसमें खास बात क्या है कि यहाँ बी बाई ए यहाँ भी कॉमन आ रहा है तो उसको बाहर ले सकते हैं, ये हो गया e टू दी पावर एक्स साइन बी एक्स बाई ए, और यहाँ पे हमने b बाई ए बाहर ले लिया, कॉस बी एक्स e टू दी पावर एक्स डी एक्स, ये फिर आ गया दो फंक्शन का प्रोडक्ट। सो व्हाट टू डू, आप इसको फिर फर्स्ट और इसको सेकंड, क्योंकि पहले में जैसा माना है वैसे ही दूसरे में भी मानना होगा, यानी कि पहली बार में रूल तोड़ दिया, दूसरी बार में कुछ और ले लिया तो फिर दिक्कत हो सकती है, ठीक है ना? तो जो पहले शुरुआत करें उसी के साथ अंत भी करें, इसलिए e टू दी पावर एक्स साइन बी एक्स बाई ए यहाँ पे मिल गया, और यहाँ पे मिला क्या? b बाई ए ब्रैकेट शुरू, फिर वैसे ही फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड माइनस इंटीग्रल ऑफ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन, साइन बी एक्स इंटू बी, और इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड यानी एक्स बाई ए इंटू डी एक्स, ये ब्रैकेट बंद, ठीक है? अब यहां से क्या मिलेगा, ध्यान से देखिए, यहां से मिलेगा e टू दी पावर एक्स साइन बी एक्स बाई ए माइनस, यहां से मिल जाएगा b बाई ए स्क्वायर, ठीक है? एक यहां से भी है, b बाई ए स्क्वायर कॉस बी एक्स ई टू दी पावर एक्स,
ठीक है, इनटू ई टू द पावर एक्स। यहां से ध्यान देने वाली बात है कि माइनस ये माइनस और ये माइनस के साथ मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस, और लेकिन ये बाहर में भी माइनस है उससे मिलकर क्या हो जाएगा, माइनस। यहां से बी बाई ए मिलेगा और यहां से भी बी बाई ए मिलेगा, तो बी स्क्वायर बाई ए स्क्वायर हो जाएगा। फिर अंदर में इस इंटीग्रेशन के क्या रह जाएगा, रह जाएगा साइन बी एक्स ई टू दी पावर एक्स डी एक्स, ये रह जाएगा, और यही तो ऊपर में भी था देखो, है ना। तो इसलिए फिर ये आ गया ई टू दी पावर एक्स साइन बी एक्स, यहाँ पे भी यही है ई टू दी पावर एक्स साइन बी एक्स, इसलिए इसको आई मान सकते हैं। और आई मान ले अगर इसको तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखें, इसको अगर आई मान लो तो पहले यहां पे आई था ही, सो ये हो जाएगा आई प्लस आई, आई इज इक्वल टू ई टू दी पावर एक्स, इन दोनों में कॉमन ले लो क्या, ई टू दी पावर एक्स क्या मिल जाएगा, साइन बी एक्स बाई ए माइनस बी कॉस बी एक्स बाई ए स्क्वायर, है ना, और यहां पे मिल जाएगा बी स्क्वायर बाई ए स्क्वायर आई। फिर ये इधर आके प्लस हो जाएगा पहले की तरह, आई प्लस बी स्क्वायर बाई ए स्क्वायर आई इज इक्वल टू ई टू दी पावर एक्स, एलसीएम यहां लेंगे तो क्या मिल जाएगा, ए स्क्वायर, ए से मल्टीप्लाई होगा, ए साइन बी एक्स माइनस बी कॉस बी एक्स, ठीक है, ए साइन बी एक्स माइनस बी कॉस बी एक्स अपॉन ए स्क्वायर। यहाँ पे भी आई कॉमन ले लिया जाए तो वन प्लस बी स्क्वायर बाई ए स्क्वायर, यानी ए स्क्वायर बी स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर आ जाएगा, और यहाँ पे मिल जाएगा ई टू दी पावर एक्स, यहाँ पे ए साइन बी एक्स माइनस बी कॉस बी एक्स होल डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर। ये ए स्क्वायर काट दे तो रिजल्ट आ जाएगा, वो रिजल्ट होगा क्या, आई इज इक्वल टू e टू दी पावर एक्स ए साइन बी एक्स, साइन बी एक्स माइनस बी कॉस बी एक्स होल डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, है ना, प्लस सी, यानी सी तो लिखना जरूरी है, हमने सी यहाँ लिखा नहीं, जैसे ही इंटीग्रेशन खत्म हो, इंटीग्रेशन का साइन खत्म होने के साथ सी लिखना है। तो ये रिजल्ट आ गया, इसका मतलब ये हुआ कि हमें क्या लिखना है, ये इंटीग्रेशन हो गया कि e टू दी पावर, ध्यान देने वाली बात क्या है यहाँ पे, जरा ध्यान से समझिए, ये है इंटीग्रेशन ऑफ e टू दी पावर ए एक्स साइन बी एक्स हो, साइन बी एक्स हो डी एक्स, तो आप इसको लिख सकते हैं e टू दी पावर एक्स ए साइन बी एक्स माइनस बी कॉस बी एक्स होल डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी। तो दोनों रिजल्ट में, इस रिजल्ट को भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है, और उस रिजल्ट को भी याद रखें, क्या फर्क है दोनों में, बीच में माइनस साइन का, ए साइन बी एक्स माइनस बी कॉस बी एक्स, और यहाँ पे क्या आया था, यहाँ पे आया था बी साइन बी एक्स, ए के साथ यहाँ साइन था, बी के साथ साइन था, वहां ए के साथ साइन है, और यहाँ बी के साथ कॉस, एक कॉस के साथ ए है, वहां कॉस के साथ बी है, और बीच में माइनस साइन है। ये डिफरेंस आप याद रखेंगे तो आपको कहीं दिक्कत नहीं होगी, और दोनों ही स्टैंडर्ड रिजल्ट में आप आंसर बड़े आसानी से लिख सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, और इसमें कोई दिक्कत अब नहीं रहेगी। आप इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये तरीका है, इम्पोर्टेंट रिजल्ट है, अगर आप इसे याद रखेंगे इस रिजल्ट को, तो आप बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें और बी की वैल्यू बदल बदल के क्वेश्चन आएगा, आप उसका आंसर आसानी से लिख पाएंगे। तो इस क्लास में इतना ही, अगली क्लास में फिर मुलाकात होती है, और फिर बात होगी कुछ नई कुछ पुरानी, दोनों बातें होगी, और तब तक के लिए नमस्कार, मस्त रहिए, आनंद रहिए, खूब इंजॉय कीजिए इंटीग्रेशन बाय पार्ट में। अब मुझे लगता है आपको मजा आने लगा होगा इंटीग्रेशन में, और आगे भी मजा आएगा, उम्मीद रखें, हौसला रखें, और खूब खुश रहें। थैंक यू।